तो आज है मेरा क्लाउड किचन चलाने का 11वां दिन और शाम के वक्त एक ऑर्डर आती है जिसमें होता है एक तंदूरी पनीर पिज़्ज़ा और एक बावास कोल्ड कॉफ़ी। तो इतना मैं एक हफ्ते से क्लाउड किचन चला रहा हूँ दोस्तों, लेकिन कोल्ड कॉफ़ी की ऑर्डर आज फर्स्ट टाइम आई है। तो मैं फटाफट लग जाता हूँ पिज़्ज़ा बनाने के लिए और पिताजी जो है वो कोल्ड कॉफ़ी बनाने में लग जाते। तो दोस्तों मैं अपने पिज़्ज़ा में 2 टाइप के चीज़ यूज़ करता हूँ, 2 अलग अलग टाइप के चीज़। और ये हमारा तंदूरी पनीर पिज़्ज़ा चलेगा बेक होने के लिए, तब तक हम कोल्ड कॉफ़ी को पैक करेंगे। और कोल्ड कॉफ़ी भी अच्छे से पैक हो चुकी है, तंदूरी पनीर पिज़्ज़ा भी रेडी है। तो इसको मैंने फटाफट से कटिंग किया, पैक किया और हैंड ओवर कर दिया।